Calculate the electric field strength required to just support a water drop of mass 10 raised to power minus 7 kg and having a charge 1.6 into 10 raised to power minus 19 कूलम। तो कैलकुलेट करनी है हमने इलेक्ट्रिक फील्ड, इसकी स्ट्रेंथ रिक्वायर्ड टू जस्ट सपोर्ट, एक वाटर को सपोर्ट करने के लिए मास दिया 10 raised to minus 7 किलोग्राम एंड हैविंग अ चार्ज दिया 1.6 into 10 raised to minus 19 कूलम। तो हेयर एम मास इज इक्वल टू 10 raised to minus 7 kg जो क्वेश्चन में दिया है, क्यू चार्ज हमारे पास दिया गया 1.6 into 10 raised to power minus 19 कूलम। Let E be the strength of the electric field required to just support the water drop, then E is equal to mg। तो यहाँ से E is equal to mg over E आ गया, तो इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो कैलकुलेट, तो यहाँ से डिवाइड करने के बाद हमारे पास लास्ट वैल्यू आई 6.125 into 10 raised to power 12 न्यूटन कूलम इनवर्स। तो ये हमारे पास जो है फाइनल वैल्यू आंसर जो है आ चुका है। सब्सक्राइब, अगर न्यूमेरिकल में कहीं प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट में बता सकते हैं, इसके लिए जो अलग से वीडियो बनाई जाएगी और सॉल्व करके दिया जाएगा।